بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید۔ مختصر حمد و ثنا اور درود و سلام دے بعد نہایت واجب الاحترام بزرگ و دوست و عزیز بھائی اور میری آواز نو سنن والی معززات مکرمات اسلامی روحانی ماؤں اور بہنوں، بڑی سعادت دے لمحات نے جو اسی اللہ دے کر مسجد دے اندر گزار رہے ہیں۔ دعا کرو اللہ تعالیٰ ساڈا سب دا اس مقام تے گزریا ایک ایک لمحہ اللہ ساڈی زندگی دا قیمتی ترین سرمایہ بنا دے۔ اللہ دے گھراں نال پیار کرو، مسجداں دے نال محبت کرو۔ تہانوں پتہ ہے نا انہاں مسجداں نے قیامت دے روز لوگاں دی سفارش بھی کرنی ہے اور شکایت بھی کرنی ہے۔ دعا کرو اللہ مسجداں دی شکایت تو بچا کے مساجد دی سفارش نصیب فرمائے۔ آمین۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگو جنت دے باغاں وچ جایا کرو تے جنت دے پھل کھایا کرو۔ اللہ دے حبیب جدوں جنت جانے تے پھل کھانے نہیں، جایا کرو دا کی مطلب ہے؟ کیوں جی کسے دا اختیار تھوڑا ہے کہ بندہ کدی کدی ایویں جا کے جنت وچوں پھیرا مار کے آ جائے؟ ایدا کی مطلب ہے جنت دے باغاں وچ جایا کرو تے جنت دے پھل تے میوے کھایا کرو۔ فرمایا اے جڑیاں مسجداں نے نا، مسجداں اے جنت دے باغ نے، تے مسجد وچ بہ کے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، اللہ دی تسبیح دے، تحمید دے، تمجید دے، تحلیل دے، تکبیر دے کلمے مسجد وچ بہ کے اپنی زبان تو ادا کرنا۔ اس طرح فرمایا جویں تسی جنت دے باغ وچ داخل ہوگے تے جنت دے میوے توڑ توڑ کے کھا رہے ہو۔ سبحان اسی کتھے بیٹھے ہیں؟ ماشاءاللہ اکھ دس دیئے مسجد، محبوب نبی دی زبان دس دیئے کہ جنت دا باغ ہے، تے یقین کر لو ساڈی اکھ غلط ہو سکدی ہے، مدینے والے دی زبان غلط نہیں ہو سکدی۔ ہن دسو ہاں کتھے بیٹھے ہیں؟ سارے دسو کتھے بیٹھے ہیں؟ جنت دے باغ وچ۔ تے ہن ذرا کہو خا سبحان اللہ۔ میرا یقین ہے جنہیں سبحان اللہ کہا ہے او دا منہ میٹھا ہویا ہوئے گا۔ کیوں؟ انہیں سبحان اللہ نہیں کیا بلکہ جنت دا میوہ کھاتا ہے۔ سبحان اللہ کیوں ہے؟ کیوں جی بندے اٹھ پہن؟ چلو کوئی گل نہیں، توجہ ہے ماشاءاللہ۔ میوے ایتھے لبنے ہن، بندے باہر چلے نے کھان، توجہ ہے ماشاءاللہ۔ فرمایا روئے زمین دی سب تو بہترین جگہ اے مسجد، سب تو بہترین جگہ مسجد، اور سب تو بری جگہ بازار۔ سب تو بری جگہ بازار، کڈا بھی سونا ہوئے بازار بڑا معروف اور مشہور ہوئے اور بڑا مصروف ہوئے، بازار لندن دا ہوئے، پیرس دا ہوئے، نیو یارک دا ہوئے، واشنگٹن دا ہوئے، سڈنی دا ہوئے،
ਮੁੰਬਈ ਤੇ ਕਰਾਚੀ ਤੇ ਦਿੱਲੀ ਤੇ ਲਾਹੌਰ ਤੇ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਤੇ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਤੇ ਉਖਾੜੇ ਦਾ ਹੋਏ ਬਾਜ਼ਾਰ ਜੰਦਰਾਕੇ ਦਾ ਹੋਏ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸਜਿਆ ਹੋਏ ਬਾਜ਼ਾਰ ਗਲੀਆਂ ਸੋਹਣਾ ਆਇਆ ਲਾਈਟਾਂ ਤੇ ਕੁਮਕੁਮੇ ਤੇ ਫਾਨੂਸ ਤੇ ਝੰਡੀਆਂ ਛੰਡੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਣ ਤੇ ਖੁਸ਼ਬੂਆਂ ਦੇ ਹੁੱਲੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋਣ ਬਲਕਿ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਨੂੰ ਗੁਲਾਬ ਦੇ ਅਰਕ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਸਲ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਹੋਏ ਔਰ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ 'ਚ ਸੋਨੇ ਦੀਆਂ ਪਲੇਟਾਂ ਵੀ ਲਗਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣ ਮੈਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਜ਼ਾਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਬਾਜ਼ਾਰ ਫਿਰ ਵੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਬੁਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਔਰ ਮਸਜਿਦ ਕੱਚੀ ਵੀ ਹੋਏ ਤੇ ਰੂਹੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਆਲਾ ਜਗ੍ਹਾ ਕੋਈ ਸੋਨੇ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕੱਚੀ ਮਸਜਿਦ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਚੀ ਮਸਜਿਦ ਵਿਖਾਵਾਂ ਮਸਜਿਦ ਕੱਚੀ ਹੈ ਫਰਸ਼ ਨਹੀਂ ਪੱਕਾ ਤੇ ਵਿਛਾਉਣ ਨੂੰ ਕਾਲੀਨ ਤੇ ਚਟਾਈਆਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਛੱਤ ਖਜੂਰ ਦੇ ਪੱਤਿਆਂ ਦੀ ਤੇ ਰਾਤ ਪੈ ਗਈ ਬਾਰਿਸ਼ ਤੇ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਮਸਜਿਦ ਦੀ ਛੱਤ ਚੋਂਦੀ ਰਹੀ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਨਬੀ ਕਾਇਨਾਤ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਉਣੀ ਹੈ ਨਾ ਫਜਰ ਦੀ ਉਸ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਬਣ ਗਿਆ ਗਾਰਾ ਗਿੱਲੀ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਸਜਦਾ ਕੀਤਾ ਇਮਾਮ ਕਾਇਨਾਤ ਅਲੀ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਉਹ ਗਿੱਲੀ ਮਿੱਟੀ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਤੇ ਲੱਗ ਗਈ ਮੱਥੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਸਲਾਮ ਫੇਰਿਆ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਦਿਨ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਫੈਲਣ ਲੱਗੀ ਸਹਾਬਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਨਿਗਾਹ ਮਹਿਬੂਬ ਦੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਪਈ ਤੇ ਸਜਦੇ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਚਮਕਦੀ ਸੀ ਪਈ ਆਂਦੇ ਨੇ ਆਕਾ ਸੋਹਣੇ ਤੇ ਪਹਿਲੋਂ ਵੀ ਬੜੇ ਲੱਗਦੇ ਸਨ ਪਰ ਸਜਦੇ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਨੇ ਹੁਸਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਚਾਰ ਚੰਦ ਲਾ ਦਿੱਤੇ ਸੁਭਾਨ ਉਹ ਮਸਜਿਦ ਈਮਾਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਮਸਕਨ ਸੀ ਉਹ ਮਸਜਿਦ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਕਲਾ ਸੀ ਉਹ ਮਸਜਿਦ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਈਮਾਨੀ ਤੇ ਰੂਹਾਨੀ ਤੇ ਜਿਹਾਦੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਸੈਂਟਰ ਸੀ ਉਹ ਮਸਜਿਦ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਗਾਹ ਸੀ ਉਹ ਮਸਜਿਦ ਮੋਮਿਨਾਂ ਦੀ ਤਸਕੀਨ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਸੀ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਿਓ ਜਾ ਕੇ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਜਲਸਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਘੰਟਾ ਕੁ ਅੰਦਰ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਬੰਦੇ ਸੌ ਸੌ ਕੇ ਵਿਖਾਉਣ ਡੇ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਤੀਸਰਾ ਦਿਨ ਹੈ ਤੇ ਰਾਤ ਦੇ 3:30 ਵੱਜ ਗਏ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੇਦਾਰ ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਗਿਰਾਮੀ ਬਰਾਦਰੇ ਮੁਕਰਮ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਨੀਰ ਸਾਹਿਬ ਹਾਫਿਜ਼ਾਹੁੱਲਾਹ ਨੇ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਜਿਹੜਾ ਉਨਵਾਨ ਲਗਾਇਆ ਨਾ ਕੁਛ ਬਾਤਾਂ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਸ ਉਨਵਾਨ ਦੇ ਤਹਿਤ ਰੱਖਾਂਗਾ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਔਰ ਤਵੱਜੋ ਦਰਕਾਰ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠਣਾ ਕਬੂਲ ਵੀ ਫਰਮਾਏ ਤੇ ਅੱਲਾ ਮਸਜਿਦ ਨਾਲ ਪੱਕਾ ਪੱਕਾ ਦਿਲ ਵੀ ਲਾ ਦੇਵੇ ਪਤਾ ਜੇ ਨਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਹੀ ਬੁਖਾਰੀ ਦੀ ਹਦੀਸ ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਸਾਇਆ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੋਏ ਸਬਅਤੁ ਯਜ਼ਿਲੁਹੁਮ ਅੱਲਾਹੁ ਫੀ ਜ਼ਿਲਹੀ ਯੌਮ ਲਾ ਜ਼ਿਲਾ ਇਲਾ ਜ਼ਿਲੁਹੁ ਸੱਤ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਅਰਸ਼ ਦਾ ਸਾਇਆ ਨਸੀਬ ਕਰੇਗਾ ਸੱਤ ਕਿਸਮ ਦੇ ਬੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਇੱਕ ਹੋਏ ਵਰਜੁਲੁਨ ਕਲਬੁਹੁ ਮੁਅੱਲਕੁਮ ਬਿਲ ਮਸਾਜਿਦ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹੋਏ ਜਿਹਦਾ ਦਿਲ ਮਸੀਤਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਿਆ ਜਿਹਦਾ ਦਿਲ ਮਸਜਿਦ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਿਆ ਨਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਸਾਇਆ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੋਏਗਾ ਸੂਰਜ ਸਿਰ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕਰੀਬ ਹੋਏਗਾ ਉਦੋਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜਿਹਦਾ ਦਿਲ ਮਸਜਿਦ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਿਆ ਅੱਲਾ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅਰਸ਼ ਦਾ ਸਾਇਆ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ ਛੱਡਣਗੇ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬਾਂ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਫਰਮਾ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਨੇਮਤਾਂ ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀਆਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨੀਆਂ ਪਏ ਕਿੰਨੀਆਂ ਨੇਮਤਾਂ ਇੰਨੀਆਂ ਨੇਮਤਾਂ ਅੱਲਾ ਖੁਦ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਵਇਨ ਤਉਦੂ ਨਿਮਤ ਅੱਲਾਹ ਲਾ ਤੁਹਸੂਹਾ ਇੰਨੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਜੇ ਗਿਣਨੀਆਂ ਚਾਹੋ ਨਾ ਤੇ ਗਿਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਪਰ ਸ਼ੁਕਰ ਸਾਰੀਆਂ ਦਾ ਕਰਨਾ ਲਾਜ਼ਮੀ ਲਓ ਸ਼ੁਕਰ ਸਭ ਦਾ ਕਰਨਾ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੈ ਇੰਨੀਆਂ ਕਿ ਗਿਣੀਆਂ ਵੀ ਲਾ ਤੁਹਸੂਹਾ ਤੁਮ ਇਨਕੋ ਗਿਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਲੇਕਿਨ ਸ਼ੁਕਰ ਸਭ ਕਾ ਲਾਜ਼ਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗਿਣੀਆਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਿਵੇਂ ਕਰਾਂ ਕਿਵੇਂ ਸ਼ੁਕਰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੇਮਤ ਇਤਨੀ ਕੀਮਤੀ ਔਰ ਬੇਸ਼ਬਹਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨੇਮਤਾਂ ਇਹ ਸਦਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੀਆਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨੇ ਨਾ ਖੁਸ ਜਾਣੀਆਂ ਛਿੰਨ ਜਾਣੀਆਂ ਕੋਈ ਨੇਮਤ ਦਾਇਮੀ ਨਹੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹਰ ਨੇਮਤ ਆਰਜ਼ੀ ਨੇਮਤਾਂ ਸਦਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੀਆਂ
लेकिन अल्लाह कहते हैं हाँ एक गल जरूर है, अगर तुसी मेरिया नेमतों को इस्तेमाल करके शुक्र करोगे ना की करोगे, तो हाँ ढो लाइए ए बुजुर्ग जेड़े चार ही क्यों जी बुढ़े बंदे बुजुर्ग ने ना सारे को बुढ़ा बंदा ढो ला के पवे तो चलो गल समझ आती है। भी साल के मेरे वीर बच्चे बैठे ने माशाल्लाह तवज्जो रखे आ अगर मेरिया नेमतों इस्तेमाल करके शुक्र करोगे ना कदर करोगे इधर मेरे वाले कदर करोगे नेमतां दा शुक्र करोगे तो सदा तो नहीं रहनियां पर अल्लाह कहिंदे मैं इन्हां नूं वधाई जावांगा सदा नहीं जवानी है ना हमेशा नहीं रहनी जे अल्लाह दे मुताबिक गुजारोगे अल्लाह दे हुक्मां दे मुताबिक कदर करोगे शुक्र करोगे अल्लाह कहिंदे मैं जवानी जवानी वधा देंगा मैं नेमतां वधाई जावांगा ते इन्हां विच बरकत पंजावां सालां दा मेरा वीर बुजुर्ग बह के कुर्सी ते नमाज पढ़दा अल्लाह जानदा 88 सालां दे बुजुर्ग नूं मिंबर ते खलो के खुतबा देंदियां वेख्या है मौला थोड़ा जिहा भुलेखा लग गया हजरत हाफिज मुहम्मद अब्दुल्ला साहब शोहबरी रहमतुल्लाह अलैह ओह साडे रूहानी बाप ने मेरे दादा जान मौलाना मुहम्मद हुसैन शेखुपुरी ने रहमतुल्लाह अलैह मेरे दादा जान शेखुल कुरान खतीबे पाकिस्तान मौलाना मुहम्मद हुसैन शेखुपुरी रहमतुल्लाह अलैह बुजुर्गों नूं पता है जवानों नहीं पता हजरत हाफिज अब्दुल्ला साहब रहमतुल्लाह अलैह चूंकि बुजुर्गों दे शागिर्द भी सन और फिर शेखुपुरे की निस्बत के नाल उन्होंने अल्लाह ने बड़ा तारफ और मुकाम दिता साडे रूहानी बाप तो बुजुर्गों ने दादा जान रहमतुल्लाह आखिरी साल रमजान की तमाम तरावी आखिरी साल भी 88 साल की उम्र च खलो के तरावियां पढ़िया तहज्जुद गुजार आखिरी उम्र के अंदर भी क्याम कर दे रात का लंबा क्याम कर दे खलो दे हुण इहदे जवानी च बरकत पै जाना सेहत के अंदर बरकत पै जाना तंदुरुस्ती च बरकत दौलत में बरकत जिहड़ी जिहड़ी नेमत तुहानू मिली है उहदी कदर तुसी करी जाओ अल्लाह कहिंदे ने बरकत मैं पाई जावांगा वधाई जावांगा इजाफे करी जावांगा वरना नेमतां सदा कोई भी नेमत हमेशा नहीं रहनी और नेमतां छिन जाणियां ने दिन बदल जाने एक गल ध्यान नाल सुणियो सुणियो दिन बदलण लग्गिया पता नहीं लगता दिन बदलन लग्या देर भी नहीं लगती। ईरान का एक शहर है अस्फहान अल्लाह ताला ने एक शख्स को बड़ी दौलत अता की नवी नवी शादी भी हुई दस्तरखान पर बैठा अपनी बीवी नाल खाना खान लगे बाहर दरवाजा खड़किया भाई जी भुखा वा मुसाफिर हाँ अल्लाह के नाम ते एक रोटी का सवाल है खाण नूं कुछ दे बेटा इधर तो इस शख्स ने दस्तरखान का सब तो बेहतरीन खाना अपनी अहलिया के हाथ रखे और इशारा दरवाजे वाल किया ए खाना बाहर खलोते फकीर नूं दे दे बीबी दरवाजे ते गई ना ते फकीर नूं खैर पाया खाना पा खाना दिता ते निगाह फकीर दे चेहरे ते पई औरत दी चीख निकल गई जारो कितार रोन लग पई खामद कहन लगा अल्लाह दी ये बंदीए तेनू क्या बाहर खलोते फकीर नूं रोटी दे आ असी अपनी बोली च कहने फकीर नूं खैर पा दे ते तू रोन लग पई है रोन दी की वजह कह लगी मेरे सरताज मैं तुहानूं की दसां ए जिहड़ा बंदा बाहर दरवाजे ते फकीर बन के खलोता है ना तुहाडे तो पहलो ए मेरा खामद सी और ए शहर दा अमीर तरीन आदमी इहदी हालत ज़ार वेख के रोना है इहदा खामद भी बड़ा परेशान हैरान होया इतनी बड़ी तब्दीली की वजह हो सकदी कह लगी वजह जी मैं मालूम होंगी ना अल्लाह ने बड़ी दौलत अता की बड़ा माल लेकिन उतना ही बड़ा बखील कंजूस अगर ये दरवाजे तो कोई सवाल ही आ जाता इनू तैश आ जाता गुस्सा आ जाता फकीर वेख के तेनू गुस्सा आ जाता एक दिन एक सवाल ही आया इनू गुस्सा आ गया इन्हें पकड़ के मारना शुरू कर दिता उस फकीर इन्ना मारिया ओद नक् मूह चो खून जारी हो गया और जान छुड़ा के दौड़िया ते जांदा जांदा कहन लगा जालिमा हुण तेरा ते मेरा फैसला अर्श वाला रब करेगा ते मैनूं ते लगदा है कि रब दा फैसला आ गया
कल दा लखां पति अज गलियां दे कखां च रुलदा है। हुण इधर तवज्जो करो, जदों बीबी ने बाहर खलोते फकीर दी गल सुनाई ना, ते गल सुन के इहदा खावद रोण लग पिया। पता नहीं तुहाडा ध्यान है वे कि नहीं, गल सुनिया जे। मैं कुरान सुनाण लग्गिया, इहनां नूं जरा अपना काम सीधा पधरा कर लैण दे। छेती सैटिंग करो जी, जरा तवज्जो, तुहाडे वल ध्यान है दोस्तां दा। हुण इहदा खावद रोण लग पिया, कहण लगी लै मैनूं पुछण डे सी ते हुण तुसीं क्यों रोण लग पए हो। कह लगा अल्लाह दी बंदी केड़ी गल सुना दी हूँ सुन। जदों ए रईस सी ना, रईस इहदे दरवाजे ते फकीर आया, इन्हें फकीर नूं मारिया और फकीर दौड़िया। ए जुमला कि रब फैसला करेगा, जिहड़े फकीर ने कहा सी ना वह कोई होर नहीं बल्कि अज तेरा खामद बन के तेरे सामने बैठा है। तुसीं हुण आए हो, छेती छेती कर लो। अल्लाह तुहाडा सफर कबूल फरमाए, तुहाडे जरिए दावत दा, दीन दा, तबलीग दा पैगाम इत्थे बंदा 200, 400, 300, 400 सुनेगा। मीडिया दे जरिए हजारां ते लखां लोग ये बयान सुनते हैं और दावत दा पैगाम सुनते हैं तबलीग दा। अल्लाह ताला इन्हां दे वास्ते भी आसानियां पैदा करे। माशाल्लाह कलीम साहब भी आए ने, अब्दुल्ला कलीम साहब। अल्लाह इन्हां दे यूट्यूब दे उत्ते अपने अपने चैनल ते काम करदे ने, दीन दी दावत दा, तबलीग दा। अल्लाह पाके इन्हां नूं कामयाबियां अता फरमाए और अल्लाह अजरे अजीम अता फरमाए। कहन लगा ओ फकीर मैं ही सां, अज मैं रईस बन के अपने महल्ले च और अपने घर च बैठा ते ये मेरे दरवाजे ते फकीर बन के आ गया। कल मैं फकीर सां ते ये रईस सी, अज मैं रईस हां ये फकीर। ये सच्चा वाकया इमाम इब्ने जौजी रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुल इबर दे अंदर नकल कीता है और जिस ज़िमन च नकल कीता है ना इमाम इब्ने जौजी रहमतुल्लाह अलैह, वो ज़िमन अल्लाह दा कानून है। और कानून क्या है इधर देखो, वतिलकल अय्यामुन दाविलुहा बैनन नास। अल्लाह फरमा रहे हम लोगों के दरमियान दिनों को तब्दील करते रहते हैं। अल्लाह की कसम दिन सदा एक हो जाए, बोल के दसो दिन सदा एक हो जाए नहीं रहिंदे, और दिन बदलन लगे हाँ पता भी नहीं लगा पासा कदों बच जाने कोई पता नहीं लगा। मेरे अजीजो जब तक सामा दी डोर कायम है ना इन्हें नेमता दी कदर करे आज अल्लाह तौफीक अता फरमा। और कदर करनी किवें, एक हदीस सुनो इसी तमीज दी और मैं तुहानू कुरान सुनावा दिल लगा के। तवज्जो है माशाल्लाह। हुण चिड़ी पर मारे तो उरा परा नहीं वेख, बंदे वेखण लग पैंदे खरे की बन गए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ए हदीस याद करना ए मेरी तकरीर, फरमाया पंज नेमतां पंज चीजां तुहाडे कोल ने कल नहीं होणियां, इन्हां पंजां दी थां ते पंज दूसरियां आ जाणियां ते उन्हां पंजां दे आउण तों पहलों इन्हां पंजां नूं गनीमत जाणो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फरमान है, पूरे अदब दे नाल सुनो, पूरे इहतराम दे नाल, पूरी वफा दे नाल, हदीस दे हया दे नाल। तवज्जो रख बेटा, बैठ जा अच्छो सज्जे खब्बे ध्यान रखिया जी, इन्हां नूं सीधा होके पत्थर बैठ छोटे पंची। फरमाया अबार वाले नूं चुप कराओ, अल्लाह तुहानूं जज़ाए खैर दे। इगतानिम खमसन कबला खमसिन, तवज्जो पांच चीजों को पांच चीजों से पहले गनीमत जानो। इगतनिम गनीमत जानो, खमसन पांच को कबला खमसिन पांच से पहले। ए पांच तो आड़े कोल ने इन्हें पंजां दी थां ते पांच होर आउण वालियां जी, उन्हां पंजां तो पहलों इन्हां पंजां नूं गनीमत जानो। अल्लाह दे हबीब केड़ियां, फरमाया शबाबका कबल हरमिका, अपनी जवानी नू बुढ़ापे तो पहले गनीमत जानो। गिणदे जाओ ते जरा नाल साथ देंदे जाओ, जवानी नू बुढ़ापे तो पहलो गनीमत जानो। नंबर दो अपनी जिंदगी नू मौत तो पहले गनीमत जानो। नंबर तीन अपनी तंदुरुस्ती नू बीमारी तो पहले गनीमत जानो। नंबर चार अपनी दौलत नू फकीरी तो पहले गनीमत जानो। नंबर पांच अपनी फरागत नू मशगूलियत तो पहले गनीमत जानो। जे वेले हो ना फस जाओगे, ऐसे फसोगे दिल करेगा इबादत और रियाजत नू पर वक्त
जवान ना अजकल अपनी फरागत का मजाक उड़ाते। एक थां ते मैं वेखिया किसी बच्चे लिखिया सारा हफ्ता वेले ते इतवार दी अपनी फरागत का मजाक उड़ाया, सारा हफ्ता वेले ते इतवार दी छुट्टी। जे वेला है ते इन्हों अपनी फुरसत दे लम्हात दी कदर ही नहीं, इन्हों कड़ियां नू कीमती नहीं बनाया। मैं वेखिया ऐसे नौजवान लाहौर का जनरल अस्पताल है, उहदी एक वार्ड है न्यूरो सर्जरी सिर वाली, 100 बैड लगे ना अगर 90 बैडा के उत्ते 16, 17, 18, 20 साल का जवान एक कौन है जी मोटरसाइकिल तो डिगे सिर की सट लगी है कौमे च चला गया। अल्लाह की कसम होने ये मुकद्दर का दलिया ते खिचड़ी ये मुँह च कोई दूसरा पाँदा है पिया, अपने मुकद्दर के रिज़्क़ का लुकमा भी अपने मुँह च नहीं पा सकता। हुण ज़िक्रो फिक्र इबादत और रियाज़त नमाज़ा ते रोज़ियां दा वक्त गया, वेला सी ते फुरसत दा मजाक उड़ाया करदा सी, हुण मशगूल हो गया है, हुण इबादत नूं दिल ते करदा होएगा 60 जू बज गई है, हुण रब नूं याद करना चाहुंदा है, क्याम करना चाहुंदा है ते खलोण जोगा नहीं, सजदा करना चाहुंदा है ते लग इजाजत नहीं देता, हुण मशगूल हो गया। कई तरह दीयां मशगूलियतां ने, अल्लाह मशगूलियत तो पहलों फरागत नूं गनीमत जान के कीमती बनाने की तौफीक अता फरमा। आमीन उच्ची कह लो। अल्लाह फरमाते हैं जिहड़े फिक्र वाले बंदे ने ना, फिक्र वाले ईमान वाले वो पता की करदे, इधर वेखो बंदा तिन्ना हालतां च हुंदा, या बंदा खलोता हुंदा या बैठा हुंदा ते या लंबे पिया हुंदा, तीन ही हालतां हुंदियां। अल्लाह फरमाने तिन्ना हालतां दे अंदर जिहड़े मेरे बंदे ना वला की करदे ने, अल्लज़ीन यज़कुरून अल्लाह सुभान अल्लाह, यही तो गल सुना रहे कुरान विचों सुभान अल्लाह हर वेले हर हाल दे अंदर, अल्लज़ीन यज़कुरून अल्लाह कियाम खलोते हैं वकुदन बैठे हैं वाला जुनूबे लम्मे पे हर हाल दे अंदर यद कुरून अल्लाह अल्लाह दा जिक्र कर देन कियामन व कुरूदन व अला जुनूबे और कल्ला जिक्र नहीं कर दे व यतफक्करून फी खल्किस समावाती वल अर्ज रब्बना मा खलक्त आजा बातिला सुबहानका फकिना अजाबन्नार। हर हाल दे अंदर खलोते आवी बैठे आवी लम्मे पे आवी अल्लाह दा जिक्र ही करी जांदे ने, इन्हां दीयां ज़ुबानां अल्लाह दे जिक्र नाल तर रहिंदियां ने, कल्ला जिक्र नहीं करदे। वयतफक्करून फी खल्किस समावाती वल अर्ज़ और तफक्कुर भी करदे ने, गौर ते फिक्र भी करदे ने, तदब्बुर भी करदे ने, निगाहे अमीक लगा के अल्लाह दीयां निशानियां नूं तकदे ने, अल्लाह दीयां तखलीकां रब्बे कायनात दी कुदरत दे शाहकार कदी आसमाना दे अंदर कदी जमीना दे अंदर रब दियां निशानियां तकदे ने, तकदियां तकदियां अल्लाह दी मारफत दा खजाना लुट लैंदे ने, अल्लाह दी मारफत दे खजाने अपने दिलां विच मौजज़न कर लैंदे ने। फरमाया फिर जिहड़ा नतीजा निकलदा है, नतीजा की है, कहण ते मजबूर हो जांदे ने, रब्बाना मा खलकता हाज़ा बातिला, साडिया रब्बा तेरी कुदरत दे कारखाने दे अंदर कोई चीज भी बेकार, अल्लाह कोई चीज बेकार नहीं, सुबहानका मालिका तू ते पाकी पाके सुबहानका फकीना अज़ाब अल्लार, तू ते पाके अल्लाह की ये जे सानू भी अग दे अज़ाब तो पाकी कर दे, तू ते पाके मालिका सानू भी अग दे अजाब तो बरी कर दे। मैं कुर्बान जाव अल्लाह वालियां दियां कड़ियां, अल्लाह वालियां दे औकात, ईमान वालियां दे फुरसत दे लम्हात, फरागत दियां कड़ियां पता जे किवें गुजरदियां ने, बंदा बैठा है वेला बैठा है, हज़रात इहनू वक्त मिल गया है या पानी लाउंदा है पिया, पानी दी वारी, हुण जनाब इहने नक्का ला लिया पानी ला लिया, पानी लगदा पिया बह गया कई रखी है, वेला बैठा पुठियां सिद्धियां
सोचा सोचा दे अंदर बह गया, फुर्सत दा लम्हा मिल गया, या जनाब खड़ा है किते भी खलोता है, ए पता जे ना बंदा खलोना खलोना मजबूरी बन जाता है। हजरात किते रिश्तेदार फौत हो गया, तदफीन दा वक्त है, कब्रस्तान दे अंदर अद्धा घंटा लग गया, कब्रस्तान च पौना घंटा लग गया खलोता है, और कोई नहीं कब्रस्तान च खलोता है, मुर्दे नु कब्र च उतारिया जा रहा है, तदफीन की तैयारी है, हुण वेला बैठा है, वेला खलोता है, काम ही कोई नहीं, ते सोच सोच के पता की आंदा है, वोट फिर किनू पाना ही, वोट अजकल किनू, अरे केड़ा उम्मीदवार अजकल जा रहे है, टाप पे कामयाब कौन है, हजरात कब्रस्तान च खलोता है, एक मर गया ओनू कबर विच उतारे है, सोहणिया तेरा भी ते नंबर लगे है, तू भी ते मगर ही जा रहे है, होनी अकल कर लै, होनी समझ जा, तेरी भी वारी आने वाली, खलोता होए भावे बैठा होए, फरमाया एंजी निगाह उठांदा है आसमान वल, फिर अखां जिक्र करन लग पैंदियां ने, निगाहां दा जिक्र की है, एंजी बैठिया बैठिया निगाह उठाई, वेखण लग वाह मालिका अल्लज़ी खलक सब समावातिन तिबाका, बैठिया बैठिया निगाह उठी, वाह मेरे सोने मालिका किडे सोने तरीके दे नाल आसमान खड़े कीते, सत आसमान सब समावातिन तिबाका, मा तारा फी खल्किर रहमानी मिन तफावुत, फरजिल बसरा हल तरा मिन फुतूर, तुम मरजिल बसरा करतैन अलकलिब, मैं कुर्बान जावा अल्लाह वाले दी निगाह उठी आसमान तक दाए पे आ, आसमाना दे अंदर की फरमाया वेखते सही, ए अखां दा जिक्र है, वशम्सु तजरी ले मुस्तकर ला दालिका तकदीरुल अजीजिल अलीम, वल कमर कद्दरना हो मनाजिला हत्ता आदकल उर्जूनिल कदीम, लशम्सु यंबगीला अंतुदरी कल कमर वल الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون सुभान अल्लाह, सूरज नजर आया, चंद नजर आया, सितारे नजर आए आसमाना दे अंदर, ए तेरियां निगाहां दा जिक्र है, अखां तक दियां ने, दिमाग गौर करदे पिया, तफक्कर ते तदब्बुर करदे, फरमाया अपने फुरसत लम्हियां नूं इंज कीमती बनाया कर, अल्लाह दियां निशानियां तकिया कर, आसमान भी भरे आए पिया, जरा वेखो ते सही रब दी मारफत दे खजाने नसीब हो जाणगे, की वेखणा है किवें सत आसमान खलारे ने, किवें सत आसमान खलारे ने, किवें जगमग कर दे तारे ने, किवें सूरज दे लश्कारे ने, वावा किरना चंद नूरां दिया वाशाना रब रहमान दिया, शाना रब रहमान दिया, सोने रब नू अर्ज गुजारी जा, उस रब नू वाजा मारी जा, जिथे मर्जी बैठ पुकारी जा, जिथे मर्जी बैठ पुकारी जा, ओनू कुदरत सुनन सुनान दिया, ओनू कुदरत सुनन सुनान दिया, वाशाना रब रहमान दिया, वाशाना रब रहमान दिया, खल्के कायनात फरमारे वया तफक्करून फी खल्कि समावाती वल अर्ज, तफक्कर करदा है कदी आसमाना दे अंदर कदी जमीन वल निगाहां लगांदा है, फरमाया वेख ते सही जमीन वाली वेख लै, तेरे पैरां दे थल्ले ही वेख लै, फली अंदुरिल इंसानु इलाता मेही, तवज्जो चाहीदी ध्यान बहुता करो, रहन दियो अल्लाह तुहानू जज़ाए खैर अता फरमाए, तुहाडी मुहब्बत तुहाडा जज्बा है अल्लाह कबूल करे, अल्लाह तुहाडी हर तरह की मुहब्बत कबूल, जिन्ना को ध्यान नाल सुनोगे ना अल्लाह की कसम सवा लख है,
मेरे वास्ते यही तुहाडा बड़ा तावन है, बड़ी मोहब्बत है, बड़ा प्यार है, दिल लगाओ मैं कुर्बान जावा। वेख तेरे पैर थले जमीन फली अंदर इंसान इलाता में ही अल्लाह सबब नल मा सबा तुम शकक नल अर्द शक्का फअंबतना फीहा हब्बा वइनबा वकजबा वज़ैतूना वनखला वहदाइक गुलबा वफाकिहतन वअब्बा मताअल लकुम वलि अनामिकुम। फरमाया जमीन वल ध्यान मार वेखते सही किवें आसमान तो पानी दे कतरे उतार के जमीन दी तह विच पहुंचाए, फिर जमीन दा सीना फाड़ के तेरे वास्ते विचों तरह तरह दियां सब्जियां तरकारियां फल फ्रूट ते मेवे ते बागात पैदा कीते। रब्बे कायनात दी कुदरत दा शाहकार एक किला इना पैली इहदे अंदर अठ कनाला एक एक कनाल अल वखरी वखरी कर लो, एक कनाल विच आलू उगदे ने पए, एक कनाल विच प्याज उगदा पिया, लसण उगदा पे, अगली कनाल दे अंदर केले, उस तो अगली विच अमरूद उगदे ने पे, उस तो अगली कनाल दे अंदर गुलाब दा फुल उगदा पे, अगली कनाल दे अंदर कौड़ा नींबू खट्टा नींबू उगदा पे, उस तो अगली कनाल दे अंदर अदरक ते हल्दी उगदी है पई। मैं क्यों ना कुर्बान जावा रब्बे कायनात दियां नेमतां क्यों ना गिण गिण के सुनावा, जे दिल लगाओ तुसी भी नाल रल सकदे हो। अल्लाह दियां शानां दा जिक्र करिया, अल्लाह दियां नेमतां दी कदर करन वास्ते दिल ते लगाओ मैं कुर्बान जावा। सुबहान तेरिया कुदरता हर कम अंदर नुदरता, कौन थी बनाए फलक तू जिन इंस सारे मलक तू, तेरे अगे सकद कौन कु सुबहान हू। अगे सुबहान अल्लाह पढ़ दियो ना पे, हुण पैणा सुबहान हू। जिन्हें मेरे कहने ते पढ़े मुबारक हो, अल्लाह ने पंजाह नेकियां अता कर दी थी। ओ माशाल्लाह, आलम असलम मरहबा, नारे तकबीर, उलमाए अहले हदीस, शेर आलम असलम मरहबा, शेर रबानी और जानशीने यजदानी हजरत मौलाना साहिबजादा हाफिज अब्दुर रऊफ यजदानी साहेब हाफिज़हुल्लाह ताला तशरीफ ले आए। सत बिस्मिल्लाह, अहलम वसहलम मरहबा। हाफिज फहद यजदानी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला भी तशरीफ ले आए। अल्लाह ताला उलमाए किराम दा आना कबूल मंजूर फरमाए। आ गए ने ते इन्हां दे आउण दा मतलब तुहानूं पता जी? नहीं नहीं, मैनूं पता मतलब। अल्लाह हजरत आबिद साहब नूं सेहत वाली आफियत वाली ईमान वाली लंबी जिंदगी अता फरमा। पता जे ना दीन दे खादिम नूं अल्लाह ताला दी तरफों अजमैश आई, अल्लाह ने दोबारा नवी जिंदगी दे के ते दीन दी तबलीग वास्ते मामूल कर छड्या। अल्लाह ताला इसे तरह सेहत सलामती दे नाल दीन दी तबलीग करिया करिया नगर नगर और कुर्बो जवार जा जाके करन दी तौफीक अता फरमाए। अल्लाह सानू सारयां नूं इसे मिशन ते ही खात्मा नसीब फरमाए। हुण दिल लगाओ मुहब्बत दे नाल रब दियां नेमतां दा जिक्र हो रहा सी। हजरत आफे जी मुहब्बत दियां बोलियां सुबहान तेरी सुबहान शाना तेरियां, किते काठे स्यू ने बेरियां खरबूजियां दियां ठेरियां गन्ने ते नाल गंडेरियां हदवाने किधरे लाल सू सुबहान हू। यार इंज करो खा एक बारी समा बन जाए, एक बारी मैं कहना एक बार तुसा कहना, वारी वारी सुनदा जे पिया अल्लाह दी कसमे सुनदा पिया ओदे जलाल ते ओदी इज्जत दी कसमे सुनदा जे पिया वेंदा जे पिया, इंज तुसी मैनू नहीं वेख रहे जिवें ओह सानू तकदा पिया ओनू राधी करन वास्ते वारी वारी सुबहान हू सुबहान हू। किते मज्जां गावां कर दियां दुद्धां दे पांडे पर दियां विच बारहनियां चर दियां कई जम दियां कई मर दियां और डंगर हजारां सू बसू सुबहान हू।
ਸੁਭਾਨਹੁ ਕਿਤੇ ਕਣਕ ਛੋਲੇ ਖਾਣ ਨੂੰ, ਕਿਤੇ ਕਣਕ ਛੋਲੇ ਖਾਣ ਨੂੰ, ਰੇਸ਼ਮ ਕਪਾ ਹੰਡਾਣ ਨੂੰ, ਅੰਗੂਰ ਮਨ ਪਰ ਚਾਣ ਨੂੰ, ਕਿਤੇ ਅੰਬ ਨਾਲੇ ਜਾਮ ਨੂੰ, ਕਿਸ ਕਿਸ ਤੋਂ ਹੋਵਾਂ ਸੁਰਖ ਰੂਹ, ਸੁਭਾਨਹੁ ਸੁਭਾਨਹੁ। ਹਜ਼ਰਾ ਹਜ਼ਰਾ ਸੁਣਦੇ ਜਾਓ, ਦਿਲ ਲਗਾਓ। ਓ ਕਿਤੇ ਮੋਰਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਈਆਂ, ਕਿਤੇ ਮੋਰਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਈਆਂ, ਕਿਤੇ ਬੁਲਬੁਲਾਂ ਚਹਿਕਾਈਆਂ, ਕੋਇਲਾਂ ਪੁਕਾਰਾਂ ਲਾਈਆਂ, ਸਭ ਤੈਨੂੰ ਪੁਕਾਰਨ ਸਾਈਆਂ, ਕਿਤੇ ਖੁੱਕੀ ਆਖੇ ਹੂ ਬਹੂ ਸੁਭਾਨਹੁ ਸੁਭਾਨਹੁ। ਸਾਰੀਆਂ ਮਖਲੂਕਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਜਨਾਬ ਅਜਨਾਸ ਦੀ ਹੈਸੀਅਤ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ, ਮੌਲਾ ਸ਼ਮਸ਼ਾਮ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਅਲੈਹ ਫਰਮਾ ਰਹੇ, ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰ ਆਦਮੀ, ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰ ਆਦਮੀ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਕਰਦੀ ਏ ਖਾਦਮੀ, ਕਿਸੇ ਕੋ ਲਵੇ ਕਿਸੇ ਜੋ ਲਵੇ। ਵੇਖ ਲਓ ਵੇਖ ਲਓ, ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਵੇਖ ਲਓ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਪੂਰੀ ਕਰਾਂ। ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰ ਆਦਮੀ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਕਰਦੀ ਏ ਖਾਦਮੀ, ਕਿਸੇ ਕੋ ਲਵੇ ਕਿਸੇ ਕੋ ਲਵੇ ਕਿਸੇ ਜੋ ਲਵੇ, ਕਿਸੇ ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਖੋ ਕੇ ਚੋ ਲਵੇ, ਇਹਦੇ ਅੱਗੇ ਸਕਦਾ ਕੌਣ ਕੂ ਸੁਭਾਨਹੁ। ਹਜ਼ਰਤ ਇਨਸਾਨ, ਤੇਰੇ ਵਜੂਦ ਦੀ ਸਾਖਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਵਾਹਦਾਨੀਅਤ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਔਰ ਤਾਲੀਮ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੇਰਾ ਵਜੂਦ ਇੰਜ ਦਾ ਹੀ ਬਣਾਇਆ ਹੈ, ਬਣਾਇਆ ਹੀ ਇੰਜ ਦਾ। ਆਪਣੇ ਵਜੂਦ ਦੀ ਸਾਖਤ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰ। ਅੱਲਾ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਿਸੇ ਔਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਝੁਕਦਾ ਫੱਬਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਝੁਕਣ ਦੀ ਲੋੜ ਅੱਲਾ ਨੇ ਰਹਿਣ ਦਿੱਤੀ ਨਹੀਂ। ਪਤਾ ਜਿਹਨਾਂ ਡੰਗਰ ਪੱਠੇ ਖਾਂਦੇ ਨੇ, ਰੋਜ਼ੀ ਅੱਗੇ ਸਿਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਉਹਦਾ ਵਜੂਦ ਹੀ ਇੰਜ ਦਾ ਹੈ। ਖੁਰਲੀ 'ਚ ਸਿਰ ਝੁਕਾਏਗੀ ਤੇ ਪੱਠੇ ਖਾਏਗੀ, ਗਾਂ ਪੱਠੇ ਖਾਏਗੀ। ਰੋਜ਼ੀ ਅੱਗੇ ਸਿਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਬੱਕਰੀ ਚਾਰਾ ਘਾਹ ਖਾਏਗੀ, ਰੋਜ਼ੀ ਅੱਗੇ ਸਿਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਦਰਿੰਦੇ ਗੋਸ਼ਤ ਪੋਸਤ ਖਾਣਗੇ, ਰੋਜ਼ੀ ਅੱਗੇ ਸਿਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਪਰਿੰਦੇ ਦਾਣਾ ਦਿਨਕਾ ਖਾਣਗੇ, ਰੋਜ਼ੀ ਅੱਗੇ ਸਿਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ। ਫਰਮਾਇਆ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਨੂੰ ਇਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕਾਇਮ ਰੱਖ, ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਰੋਟੀ ਪਕੜ ਕੇ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਆ, ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਬਰਤਨ ਪਕੜ ਕੇ ਪਾਣੀ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਆ, ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਨੂੰ ਰੋਟੀ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਜਾ, ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਅੱਗੇ ਨਾ ਝੁਕਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੂੰ ਅਸ਼ਰਫੁਲ ਮਖਲੂਕਾਤ ਹੈ। ਔਰ ਤੂੰ ਅਸ਼ਰਫੁਲ ਮਖਲੂਕਾਤ ਹੈ ਹੀ ਤਾਂ ਕਿ ਤੇਰਾ ਸਿਰ ਰੋਟੀ ਅੱਗੇ ਨਾ ਝੁਕੇ, ਤੇਰਾ ਸਿਰ ਪਾਣੀ ਅੱਗੇ ਨਾ ਝੁਕੇ। ਤੂੰ ਅਸ਼ਰਫੁਲ ਮਖਲੂਕਾਤ ਹੈ ਹੀ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਸਿਰ ਇਨਸਾਨ ਅੱਗੇ ਨਾ ਝੁਕੇ, ਹੈਵਾਨ ਅੱਗੇ ਨਾ ਝੁਕੇ, ਜ਼ਿੰਦਾ ਅੱਗੇ ਨਾ ਝੁਕੇ, ਮੁਰਦਾ ਅੱਗੇ ਨਾ ਝੁਕੇ। ਔਰ ਤੂੰ ਅਸ਼ਰਫੁਲ ਮਖਲੂਕਾਤ ਹੈ ਹੀ ਤਾਂ ਕਿ ਤੇਰਾ ਸਿਰ ਕਬਰ ਅੱਗੇ ਨਾ ਝੁਕੇ, ਹਜ਼ਰ ਅੱਗੇ ਨਾ ਝੁਕੇ, ਸ਼ਜਰ ਅੱਗੇ ਨਾ ਝੁਕੇ। ਤੇਰਾ ਸਿਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਝੁਕੇ, ਕੱਲੇ ਰੱਬੇ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਝੁਕੇ, ਤਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਤਾਂ ਤੂੰ ਅਸ਼ਰਫੁਲ ਮਖਲੂਕਾਤ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਸ਼ੈ ਅੱਗੇ ਝੁਕਣ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਡੰਗਰਾਂ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਕੀ ਰਵੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਤੱਕ ਮੇਰੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ, ਭਈਆ ਤਫੱਕਰੂ ਨਾ ਫੀ ਖਲਕਿਸ ਸਮਾਵਾਤ ਵਲ ਅਰਜ਼, ਜਦੋਂ ਗੌਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕਿਸ ਨਤੀਜੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ। ਰੱਬਨਾ ਮਾ ਖਲਕਤਾ ਹਾਜ਼ਾ ਬਾਤਿਲਾ, ਐ ਮੇਰੇ ਪਰਵਰਦੀਗਾਰ ਸੋਹਣਿਆ ਰੱਬਾ, ਤੇਰੀ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਕਾਰਖਾਨੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਬੇਕਾਰ ਨਹੀਂ। ਪਰ ਮੈਂ ਜੇ ਵੇਲਾ ਬੈਠਾ ਨਾ, ਅੱਖ ਖੋਲ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੇਖ, ਮੇਰੀ ਤੋਹੀਦ ਦੇ ਦਲਾਇਲ ਤੇ ਮੇਰੀ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਸ਼ਾਹਕਾਰ, ਐ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਸੂਰਜ ਚੰਨ ਸਿਤਾਰੇ ਪਹਾੜ ਹਵਾਵਾਂ ਫਿਜ਼ਾਵਾਂ ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਨਦੀ ਨਾਲੇ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਚੋਂ ਨਿਕਲਣ ਵਾਲੀਆਂ ਅੰਗੂਰੀਆਂ ਤੇ ਮੇਵੇ ਤੇ ਬਾਗਾਤ ਤੇ ਫਲ ਫਰੂਟ, ਤੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਤੇ ਨਾਤੇ ਤੇ ਮਾਂ ਤੇ ਬਾਪ ਤੇ ਔਲਾਦ, ਅੱਖਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਕਰ ਤੇ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਝਾਤੀ ਪਾ, ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰੀ ਤੋਹੀਦ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਖੁੱਲੀ ਏ ਪਈ। ਵਫੀ ਅਨਫੁਸਿਕੁਮ ਅਫਲਾ ਤੁਬਸਿਰੂਨ, ਆਪਣੇ ਮਨ ਮੇ ਡੂਬ ਕਰ ਪਾ ਜਾ ਸੁਰਾਗੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਨੂੰ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਲੈ, ਤੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਮਾਰਫਤ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਤੇਰੇ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਰੱਬ ਦੀ ਹਕੀਕੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰਾ ਵਜੂਦ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਮਸ਼ੀਨਰੀ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨਾਯਾਬ, ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਮੇਰਾ ਸਭ ਤੋਂ ਅਜ਼ੀਮ ਸ਼ਾਹਕਾਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਤਖਲੀਕ ਆਸਨ ਕੀਤੀ, ਆਸਨ ਤਕਵੀਮ ਫਰਮਾਈ, ਲਕਦ ਖਲਕ ਨਲ ਇਨਸਾਨ ਫੀ ਆਸਨ ਤਕਵੀਮ, ਕਸਮਾਂ ਚੁੱਕ ਚੁੱਕ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਪਿਆ,
अपने वजूद मामूली ना समझी इसे तखलीक कारीगरी ते मैं रब भी फखर करना पिया। अल्लाह अपनियां वडियाईयां बयान करदे ने इंसान दे वजूद दी तखलीक दे मरहलियां नूं बयान करके मेरा मालिक ऐलान करदे वलकद खलकनल इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन सुम्मा जअलनाहु नुतफतन फी करारिम मकीन सुम्मा खलकनन नुतफता अलकतन फखलकनल अलकतम मुज़गतन फखलकनल मुज़गत عظامًا فكسونا العظام لحما ثم انشانا خلقًا آخر فتبارك الله احسن الخالقين अल्लाह मैं कुर्बान जावा वेखते सही मिट्टी दे चंद दर्रियां तो पानी दा कतरा ओ गंदा कतरा पानी दा पानी दे कतरे तो गाड़ा खून गाड़े खून चो गोशत दा लोथड़ा गोशत दे लोथड़े चो हड्डियां फिर दोबारा इन हड्डियां दे उत्ते गोशत चढ़ाया सुम्मा अनशाना हो खलकन आखर और कितने इंज बयान कर दई पिया वा इन कुलतुम फी रही बिन मिनल बास वा इन ला खलकना कुम मिन तुराबिन मिन तुराबिन सुम्मा मिन नुतफतिन सुम्मा मिन अलकतिन सुम्मा मिन मुज़गतिन मुखल्लकतिन वगैर मुखल्लकतिन लिनुबय्यन लकुम वनुकिर्रु फिल अरहामे मादा पेट फैक्ट्री वेख वनुकिर्रु फिल अरहामे मानशाओ इला अजलिम मुसम्मा सुम्मा नुखरिजुकुम तिफलन सुम्मा मादे पेटों सुम्मा नुखरिजुकुम तिफलन तिबलन तिबलन सुम्मल तबलुगु अशुद्धकुम वमिनकुम मन युतवफा वमिनकुम मन युरद्दु इला अर्दलिल उमरी लिकैला यअलमा मिन बादि इल्मिन शैया वतरल अर्ज़ा हामिदतन वइज़ा अनज़लना अलैहल मा तज़्ज़त वरबत वअंबतत मिन ले जाओ जिम भाई सुभान अल्लाह हाजत रवा मुश्किल कुशा ए खुदा तू जाके हाजत रवा मुश्किल कुशा ए खुदा माशा अल्लाह आलमीन जिंदा रास्ते मसलक हक के रे हदीस जिंदा अल्लाह तुहानु सलामत रखे सारे जिंदा रहो सलामत रहो अल्लाह खुश रखे कुर्बान जावा कुराने पाक दिन दिल लगाओ ते सही जे वेले हो वेले ना रिया करो अपनी फुर्सत दे लम्हात नू कीमती बनाने अल्लाह दा कुरान ही खोल लेने तज़करा इंसान दी तखलीक दा वडियाईयां अपनियां कर दे पिया इंसान नू बना के कहिंदा है फतबारक अल्लाह हो आसनुल खालिकी अपनिया तारीफा करदा पिया ए जड़े इंसान दा वजूद है ए मशीनरी कायनात दी सब तो नायाब मशीनरी दुनिया दा सब तो बड़ा अजीम शाहकार मैं बनाया मैं अपनिया वडियाईयां पिया करदा है मैं कुर्बान जावा अपने वजूद नू मामूली ना समझे आजे अपने मन में डूब कर पा जा सुरागे जिंदगी अपने अंदर दी किताब ही पढ़ लै अर्श वाले रब दी मारफत नसीब हो जाएगी ओ मेरा मालिक जरा सारा कुछ करके सारा जता करके तेरे को इको ही मुतालबा कर दे पिया खल के कायनात ने तेरे वास्ते की कुछ कीता एक चीज तेरे को पिया मंग दे अल्लाह उल्लदी जाला लकुमुल अर्द करारा वस्समा अबिना वसौरकुम वाहसन सुवरकुम वरदककुम मिन तैयबात ذالکم اللہ ربکم اے
सारा कुछ करने वाला, जमीन दा फर्श बनाया, आसमान नु छत बनाया, फिर तेरी शक्ल बनाई, बड़ी सोहनी तस्वीर बनाई, फिर तेरे वास्ते बाकी चीजा दे विचों रोजियां दा इंतजाम कीता है। असा गंड मंद तेरा रिज्क नहीं बनाया, मैं पाक चीजा दे विचों तेरिया रोजियां दा इंतजाम कीता है। जदों पैदा होया असा तेरी मां दे वजूद दे विचों तेरिया मेहमान नवाजियां दा इंतजाम कीता। दो साल तक हउ लई ने कामे लई तेरी मां तेनू दुध पिलांदी रही, हुण दंदियां निकल आईया, मां तकलीफ महसूस करती है, मां नू दंदी चुभी, मां ने बच्चे नू हटा दिता, रोण लग पिया, रब्बे कायनात दियां तसलियां आईया, चुप कर मेरे बंदे रो ना, अज तो बाद मां दा नहीं ते गां दा ही सही। असा मंजां ते गावां चो तेरिया रोजियां दा इंतजाम कीता, मैं कुर्बान जावां। फरमाया दे अंदर भी तेरे वास्ते इबरत, अल्लाह जी इबरत का दी, पट्ठे पाउने आ, दुध चोने आ, पानी डाउने आ, खल चौकर ते वड़ेवे पाउने आ, अल्लाह दुध चोने आ। फरमाया नहीं तू समझे आई नहीं, गां ते मज दे पेट दा एक जहान है, इहदे अंदर तेरे वास्ते इबरत। व इन लकुम फिल अनाम लाइबरा, इन्ना लकुम ढिले पै गए, बस मेरी गल मुकम्मल। इन्ना लकुम फिल अनाम लाइबरा, इन्हां डंगरां विच वी इबरत। अल्लाह जी ओ किवें? फरमाया नुस्कीकुम नुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनिही, असीं तैनू पिलाने आ, पता कित्थों पिलाने आ, मिम्बई ने फारसे वादामिन, इहदे पेट दा इक जहान है, इहदे अंदर गोबर भी है, इहदे अंदर खून भी है, गोबर भी रंगदार, खून भी रंगदार, गोबर भी बदबूदार, खून भी बदबूदार, इन्हां दोवां रंगदारां ते बदबूदारां दे विचों मैं तेरे वास्ते जिहड़ा तोहफा पैदा कीता है, लबनन खालिसन। हुण ठोसी हो गए हो, ये खालस लभदे नहीं क्यों जी? खालस सुन के इंज परेशान हो गए जिवें तुहाडियां वी डड्डियां निकलदियां ने दुध विचों। शहर वालिआं तों पुछो ना किहड़े किहड़े इम्तिहान चों गुजरना पैंदा, क्यों जी? उस आख्या किलो चों डड्डी निकलनी, मोटरसाइकिल थोड़ा निकलनी विच, क्यों जी? लोकी जिथों दिल कर दिया पानी पाई आने, जे खालिस मिलना है कि सुभान अल्लाह भी खालिस चाहिए, उची कहो सुभान अल्लाह। मिम्बई ने फरसिन वादामिन, फर्स किनू कहिंदे ने? गोबर, गोबर भी रंगदार, दम किनू कहिंदे ने? खून, खून भी रंगदार, गोबर भी बदबूदार, खून भी बदबूदार, इन्हां दोवां रंगदारां ते बदबूदारां दे विचों तेरे वास्ते तोहफा की है, लबनन खालिसन साइगल शारबी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इधर वेखे आ जे, इहनू कहिंदे ने दाता, इहनू कहिंदे ने मालिक, इहनू कहिंदे ने परवरदिगार पालनहार, इहनू कहिंदे ने रब, जिहनू पंजाबी च दाता कहिंदे आ। सोहणे पट्ठे पाए डंगरां नू, पट्ठे सन हरे रंग दे, हरे रंग दे पट्ठे पाए, मज दे अंदर जाके गोबर हरे रंग दा बन गया, खून बन गया लाल रंग दा, खून लाल रंग दा, गोबर हरे रंग दा, मज दे थण काले रंग दे, विचों निकलण वाला दुध चिट्टे रंग दा। मैं कुर्बान जावां, इहनू कहिंदे ने दाता, तर्जमा पता जे की बनदा है? पट्ठियां दे विच किवें मशीना लगियां ने, पट्ठियां दे विच किवें मशीना लगियां ने, काले थणा विचों चिट्टियां तारां वगियां ने, काले थणा विचों, काले थणा विचों वेखो तारा बगियां ने, दुध विचों दही, दुध विचों दही ते दही चो बनांदा थिंदा है, दुध विचों दही ते दही चो बनांदा थिंदा है, मर जाणिया मर जाणा ही मालिक जिंदा है, जिदा जिंदा मेरे नाल कहना जिंदा, मर जाने आ मर जाना ही मालिक मालिक जिंदा है। और मैं कुर्बान जावा ओदियां अतावा किवें गिण गिण के सुनावा, मक्खी विच शहद दे पांडे लगे होए ने, मक्खी विच शहद दे पांडे लगे होए ने, मुर्गी दे विच आंडे लगे होए ने, ओ किते बणांदा बंदा, ओ किते बणांदा बच्चा, ते किते परिंदा है, मर
जाने मर जाना ही मालिक जिंदा है हो वालाइयो ओ जिंदा है हो वालाइयो ला इलाहा इल्लाहू फदऊहो सारा कुछ तेरे वास्ते करके इको ही मुतालबा करदा ही पिया फदऊहो जदों भी पुकारने फदऊहो मुश्किलां बन जान फदऊहो महाजता आ जान फदऊहो औलाद चाहीदी है फदऊहो शिफावां दी लोड़ है फदऊहो दुख आ गए बीमारियां अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुभान अल्लाह मैं कुर्बान जावा मेरा पैगाम भी मुकम्मल हो गया सोने पहचानिया करो अपने रब नू निगावां भी अल्लाह दियां निशानियां तक के अल्लाह दा जिक्र करन दिल भी रब दा जिक्र करे जबान भी अल्लाह दा जिक्र करे दिमाग भी रब दा जिक्र करे पूरा वजूद जिक्रो फिक्र दे अंदर शुक्र दे अंदर मशगूल हो जाए अपनियां घड़ियां नू कीमती बनाया करो फुरसत दे लम्हात नू जाया ना करिया करो मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इधर गल सुनो नबी पाक दा नाम आया ना किन्नियां नेमतां परवरदिगार दियां अल्लाह दी कसम रब सोने जिहड़ी सब तो बड़ी नेमत अता कीती है ना उस नेमत दा नाम है मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम फरमाया नेमतां दी कदर करो शुक्र करो ते मैं नेमतां वधाई जावांगा वरना नेमत एक भी तुहाडे कोल रहणी अगर ना कदरी की ना ना शुक्री की वल इन कफर तुम इन आजाबी लशदीद अगर ना शुक्री की ते मैं सारिया नेमत एक एक करके ना तुहाडे कोलो खो लवांगा नेमत वापस ले लांगा और तुहाडे उत्ते अपना अजाब मुसलत कर देंगा अल्लाह दियां नेमतां दी कदर करिए अल्लाह वधा देगा नेमतां विच बरकतां पा देगा अगर कदर ना की ते नेमतां सदा रहणियां फरमाया अपनी फरागत नु मशगूलियत तो पहले गनीमत जानो पंजवे नंबर तो जरा उत्ते आ जाओ नंबर चार अपनी दौलत नु फकीरी तो पहले गनीमत जानो अच्छा मैं क्यों खड़े आने बस करो चलो जी बस करने अपनी दौलत नु फकीरी तो पहले गनीमत जानो और अपनी तंदुरुस्ती नु बीमारी तो पहले गनीमत जानो अपनी जिंदगी नु मौत तो पहले गनीमत जानो और अपनी जवानी नू बुढ़ापे तो पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिहड़ा बंदा जवानी च इबादत करदा रहा तंदुरुस्ती च करदा रहा बुढ़ा हो गया बीमार हो गया करना चाहता पर कर खलोना चाहता है खलो नहीं सकता जमीन ते सजदा करना चाहता है कर नहीं सकता रोजा रखना चाहता पर रख जगा दे अज चाचे हुण तवज्जो मेरे करना चाहता इबादत पर कर नहीं सकता जदों करन जोगा सी उदों करदा सी उदों करन दी वजह तो हुण सिर्फ जज्बे दे नाल ही अल्लाह मुसलसल इबादत दा अजर अता करी जावेगा हुण रखण रोजे रखण जोगा नहीं जदों रखण जोगा सी ना उदों रखदा हुंदा सी हुण रखण जोगा नहीं जज्बा है वे सेहत सी जवानी सी रखदा सी अल्लाह बुढ़ापे दे अंदर बगैर रखण तो ही रखण दा सवाब अता करी जावेगा नेमतां दी कदर दी बरकत है नेमतां दा शुक्र करन दी बरकत है छिन जानी है कदर करिया करो बंदा समझदा मेरे कोल है की जिहदी मैं इमामे असमाईर अहमदुल्लाह अले बसरा दे बहुत बड़े इमाम ने तेना शाम दा खाना खान तो बाद ना जी बार चक्कर लांदे ने पए ते इक बंदा नजर आया अखां तो नबीना हाथ भी कोई नहीं पैर भी कोई नहीं माजूर ते साथ साथ पता की आंदा अल्हम्दुलिल्लाह अला निअमे अल्हम्दुलिल्लाह अला निअमे अल्लाह मैं तेरिया नेमतां ते तेरा शुक्र करना इमाम साहब दी ना ब्रेक ही लग गई ओए अल्लाह दे बंदिया तेरे कोल नेमत है केड़ी अखां तेरे कोल नहीं हाथ तेरे कोल नहीं पैर तेरे कोल नहीं शुक्र कादा करना कहन लगा हज़रत जी आ सारा शहर भरिया लोगों ना नजर आ रहा हाँ ए नेमतां सारिया कोल है बिल्कुल है ते नेमतां इस्तेमाल करके शुक्र करने वाले किन्ने ने इमाम साहब कहते हैं शुक्र करने वाले ते थोड़े ने ना अल्लाह ने भी कुरान च किया कलील मा तशकुरू शुक्र करने वाले बोलने वाले भी
क्यों जी बोलते नहीं पेपर बोलने वाले कली लंबा तश्करू थोड़े ने बोलो ठीक है इधर गल सुनो जी गल सुनाने वास्ते इमाम साहब की गल सुनाई ना कहने का हज़रत जी यही तो गल इसे गल ते मालिक का शुक्र करना वा पिया अखां नहीं दित्तियां ते कोई गल नहीं हाथ पैर नहीं दिते ते फिर केड़ी गल है अल्लाह तेरा शुक्र है कि तू मैनू शुक्र अदा करन दी नेमत अता कर छड़ी शुक्र शुक्र बजाते खुद इतनी बड़ी नेमत है इमाम अहमद इबन अंबर रहमतुल्लाह ले आखिरी गल सुनावा फिर ए एक हुक्म पूरा कर जावा इमाम अहमद इबन अंबर रहमतुल्लाह ले कहंदे ने जिहड़ा बंदा शुक्र करदा है ना वह बड़ा सियाणा है उन्हूं गवेड़ लग जांदा है उन्हूं अंदाजा हो जांदा है कि शुक्र दे दो फायदे ने पहला फायदा ए वे शुक्र करिया जिहड़ियां नेमतां मौजूद ने उन्हां दा शुक्र करोगे ते जिहड़ियां मौजूद ने हो जाणगियां पक्कियां कि नहीं वधदियां जाणगियां दूजा फायदा ए वे पिछलियां नेमतां दा शुक्र तुसी करी जाओ जिहड़ियां मौजूद ने ते जिहड़ियां मौजूद नहीं वो अगलियां अल्लाह बगैर मंगण तों ही अता कर छड्डेगा अल्लाह भी वेख लेंदे ने यार ये बड़ा कदरदान है जो जो मैं दिता है इन्हें कदर की लिहाजा इन्हू होर दियो नाले अल्लाह दा वादा अल्लाह इन शकर तुम ला अज़ीदन्नकुम कदर करोगे ना शुक्र करोगे मैं बता दिया नेमतां दी कदर करो नेमतां दा शुक्र करो और सब तो बड़ी नेमत नेमते मुस्तफा एक बार मिलके पढ़ लियो सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम साडे वास्ते नेमत क्यों ना होए हजरत शेखुल कुरान रहमतुल्लाह अलैह दादा जान मेरे बुजुर्ग फरमांदे ने साडे वास्ते नेमत असी ते इंज वेखिया ते इंज मन्निया जणिया आमिना ने ते मन्निया मोमिना ने जलिया आमिना ने ते मन्या मोमिना ने कायनात नू सुखदा सा आया जग चमकिया सूरज दी रोशनी थी पर दिल दे अन्या नजर नारा आया और कई पुल पे दौलता शौक ताते कईयां कुर्सियां बैण दा चा आया हुसैन रीस नहीं तेरे मुकद्दरां दी तेरी वंड अहमद मुजतबा आया पर कदी ना इस अंदाज दे अंदर कदी सुनन आया मुजम्मिल आया मुद्दसिर तौहा आया यासीन आया अल्लाह उन्होंने कबर नू नूर नल मुनवर फरमा दे आया मुजम्मिल आया मुद्दसिर तौहा आया यासीन आया दर्दी भुखिया दा दर्दी भुखिया दा साकी तिसिया दा बन के रहमतुल आलमीन आया सिराज मुनीर बशीर नजीर आया रब कलिया नूरे मुबीन आया कसम रब दी पुछ हुसैन कोलो कायनात तो वद हुसीन आया अल्लाह अपनी रहमत दे नाल सानू हजरत हाफिज साहब नू कितने खुतबा उन्होंने सदका जारिया ने अल्लाह साडियां नेकियां विच भी उन्होंने बराबर का शरीक कर दे पर यह हुक्म आया जनाबे हलीमा सादिया मेरे पाक पैगंबर अली सलाम नू जदो जनाबे हलीमा लैके बनू साद चाहिया ना हलीमा सादिया घर घर बीबियां गल्लां पईयां करन नी आया इक लाल सादिया दे घर वेखण ते चली आया इक लाल सादिया दे घर वेखण ते चलिए आओ मेरे नाल सादिया दे घर वेखण ते चलिए पता जी किवें दा बच्चा हलीमा सादिया लेके आई नी सुने आए हसदे ते दिन चढ़ जांदा है इंज ना करो इंज नहीं सुनाया जाना तेरा तड़प जाओ सुभान अल्लाह नी सुने आए हसदे ते
दिन चढ़ जांदा है उंगली उठा के ओ चन नू हिलांदा है उंगली उठा के ओ चन नू हिलांदा है एडा बदमाल शादियां दे घर वेखण ते चलिए बनू साथ देवा के आत पाक पैगंबर खेड़ देने पे सारे बच्चियां ते तोपे पाक पैगंबर दे उत्ते उतना एक बादल दा टुकड़ा साया करदा जा रहा है कमली वाले दे नाल बदल टुरदा पिया छां करन वास्ते दरख्तां दियां टहणियां चुप चुप के महबूब ते छावां पियां करदियां जनाबे जाबर कहिंदे ने नबी पाक अली सलाम ने बहणा कदाए हाजत वास्ते लुक कोई नहीं ओट कोई नहीं एक दरख्त दी टहणी नूं पकड़िया दरख्त जमीन चीरदा कमली वाले दे नाल तुर पिया इधरों एक दरख्त नूं पड़िया वह भी नाल तुर पिया दरख्त जमीन चीर के मेरी सरकार दे नाल चल देने पए अल्लाह कसमे बदल साया करन वास्ते पाक पैगंबर दे नाल चल देने पए और तर्जमा पता की बनेगा हजरत हाफिज साहब भाई फहद साहब तर्जमा की बनेगा बीबियां कह रही ने निहार एक सोना ओदे अगे झुक जांदा है जिस वेले रुकदा जमाना रुक जांदा है पता नहीं तुसी मेरे नाल आए हो के नहीं जिस वेले रुकदा जमाना रुक जांदा है एडी सोनी चाल सादिया दे घर वेखण ते चलिए पर कहनी है हलीमा देते कोल ही कुछ नहीं जी माड़ी जी गरीबड़ी जी पर सुने है जिदन दा मक्कियो यतीम लेके आई है हलीमा दे देनी बदल गए पता जी की बने नी सुने आए हुण ते पैसा भी नहीं गाल दी पता करो हुण ते ओ दीवा भी नहीं बा नी पता करो हुण ते ओ दीवा भी नहीं बाल दी ए सब जमाल सादिया दे घर वेखण ते चलिए एक नारा लगाना चाहता हूँ हाकिम को सुनाना चाहता हूँ दुनिया को बताना चाहता हूँ खत्तारे खत्म नबूवत से खत्तारे खत्म नबूवत से ये मुल्क बचाना चाहता हूँ एक नारा लगाना चाहता हूँ आवाज उठाना चाहता हूँ तुम सबको मिलाना चाहता हूँ खत्म नबूवत शेर बन के गर्जो शेरों गर्जो खत्म नबूवत हाथ चुकने ने गवाहियां पै रही ने खत्म नबूवत खत्मे नबूवत जिंदाबाद खत्मे नबूवत जिंदाबाद और इंशाल्लाह अपने असलाफ की तरह इस अकीदे पे पहरा देंगे इस सच्चे अकीदे की खातिर तारीख गवाही देती है कुछ नाम उन पहरे तारों के रातों की स्याही लेती है वो देहल भी थे वो बटाल भी थे वो मीर सियाल कोटी थे वो अमर सरी वो रो पड़ी थे वो कमीरपुरी वो लखवी थे वो कमीरपुरी वो लखवी थे वो गजनवी थे वो सलफी थे वो शेखूपुरी जीशान गए दो शेखूपुरी जीशान गए यजदानी गए एहसान गए मेरे मसलक के अरमान गए यजदानी गए एहसान गए मेरे मसलक के अरमान गए तारीख दौरान चाहता हूँ एहसास दिलाना चाहता हूँ तुम सबको मिलाना चाहता हूँ एक नारा लगाना चाहता हूँ खत्मे नबूवत खत्मे नबूवत जिंदाबाद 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 और खत्मे नबूवत के ये चौकीदार पाइंदाबाद मोहतरम जनाब नाजम अली साहेब वल्द फरजंद अली मरहूम उन्हां दी मोहब्बत और कावश मेहनत जितने अहबाब दी मेहनत है अल्लाह ताला सब दी मेहनत कबूल फरमाए मोहतरम फरजंद अली मरहूम दी अल्लाह मगफिरत फरमाए तमाम खुशदगान दे अल्लाह दर्जात बुलंद करे व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।